पावर सप्लाई सेलेक्ट करते समय भी आपको कुछ बातों का ध्यान रखना है। जो फेक और डुप्लीकेट या लोकल ब्रांड्स के पीएसयू होते हैं वो काफी लाइट वेट होते हैं। ब्रांडेड ट्रस्टेड कंपनी का पीएसयू का वेट थोड़ा हाई होता है, थोड़ा वजनदार होता है वो पीएसयू, तो इसको ध्यान रखना है आपको। लोकल या नॉर्मल पीएसयू में 80+ सर्टिफिकेशन आपको देखने को नहीं मिलेगा, जबकि ब्रांडेड ट्रस्टेड पीएसयू में आपको 80+ सर्टिफिकेशन देखने को मिलता है। पीएसयू में कई बार ये फ्रॉड भी देखने को मिलता है कि स्टिकर कुछ और ही साटा हुआ है, एक्चुअल में पावर सप्लाई आपका कुछ और ही है। यानी कि स्टिकर सटा हुआ है 650 वाटेज का, पावर एक्चुअल में आउटपुट आपको 450 वाट ही देखने को मिल रहा है। तो इस तरह का भी फ्रॉड देखने को मिलता है। पावर सप्लाई अपने पीसी में इंस्टॉल कराते समय पीएसयू का केबल का क्वालिटी भी जरूर चेक कर ले। पुअर क्वालिटी का पावर सप्लाई या फेक पावर सप्लाई के वायर का क्वालिटी काफी वीक देखने को मिलेगा, उससे भी आप ट्रैक कर सकते हैं।